फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल पंजाबी डिलाइट। गाइस, अब विंटर स्टार्ट हो गई है तो अब हम बेसन की पिन्नी बनाएंगे। ये बच्चों के लिए बहुत अच्छी होती है। आजकल बच्चों का वैसे भी स्टडी पीरियड चल रहा है, जो एग्ज़ाम टाइम चल रहा है बच्चों का, उसके लिए बच्चों को ये, वैसे तो बच्चे घी भी कम ही खाते हैं, तो ये उनके दिमाग के लिए भी अच्छा होएगा। और ये चेस्ट वेस्ट आजकल बच्चों की कोल्ड वगैरह हो जाता, तो ये बेसन की पिन्नी जो है उसमें भी बेनिफिट देती है, क्योंकि बेसन ड्राई होता है ना, तो ये खुश्क करता है कफ वगैरह को। तो इसके लिए हमने लिया है मोटा बेसन 1 किलो। आप किसी भी परचून की दुकान पे बोल सकते हैं कि हमें लड्डू वाला बेसन चाहिए, मोटा बेसन, तो आपको आसानी से मिल जाएगा। बनाने को तो आप बारीक बेसन से भी बना सकते हो, लेकिन आप कोशिश करो कि आपको मोटा बेसन मिल जाए, उससे लड्डू बहुत ही खस्ता बनते हैं। तो मैंने 1 किलो बेसन लिया है मोटा वाला, 1 किलो बूरा चीनी। आप अगर मीठा तेज खाना पसंद करते हो तो आप 1 किलो बूरा चीनी ले लो। मैंने 900 ग्राम चीनी ली है। 50 ग्राम मैंने अखरोट की गिरी ली है, 50 ग्राम मैंने काजू लिए हैं, 100 ग्राम मैंने बादाम लिए हैं, 50 ग्राम ही मैंने मगज लिए है, मेलन सीड्स। 1 किलो घी लिया है, आप किसी भी कंपनी का यूज कर सकते हो, शुद्ध घी। तो 150 ग्राम मैंने गोंद ली है। गोंद सर्दियों में खाने में बहुत ही फायदेमंद होती है। तो 1 छोटा चम्मच हमने इलायची पाउडर लिया है। 20 ग्राम हमने कमरकस लिया है, ये कमर के लिए बहुत फायदेमंद होती है। इसका हमने कमरकस होती है काले रंग की, बारीक बारीक। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, 1 मिनट। ब्लैक कलर के क्रिस्टल टाइप बनी होती है, कई जगह ब्रीक भी मिलती है, कई जगह ऐसे मोटी मिलती है। तो इसको हमने कुछ नहीं करा, मिक्सी में ऐसे ही इसका पाउडर बना लिया है। तो इसको मैंने पाउडर बना लिया है, तो ये अब पाउडर फॉर्म में आ गई है। सबसे पहले हम गैस की तरफ जाएंगे, गैस ऑन करेंगे। पहले हम थोड़ा सा घी डालेंगे, 1 कड़छी के करीब। इसको मेल्ट कर लेंगे। इसमें हम पहले गोंद तलेंगे। ये हमारा गर्म हो गया। अब हमने गैस सिम कर देनी है, तेज आंच पे हमने नहीं इसको भूनना, तलना, क्योंकि एकदम से ये ऊपर से फूल जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और सारी एक साथ में नहीं करनी, हमने थोड़ी थोड़ी करके 2-3 बार करके हमने सारी गोंद को तल देना। ये पॉपकॉर्न के जैसे फूल जाएगी। इसको अच्छे से आप हिलाएं। ये हो गई है, इसको हम निकाल लेंगे। साइड में किनारे पे करके आप घी एक्स्ट्रा साइड में हो जाता है तो निकाल लेंगे। ऐसे ही हम बाकी बची हुई गोंद भी सारी तल लेंगे, थोड़ी थोड़ी करके डालेंगे, सारी एक साथ नहीं डालेंगे, क्योंकि उसको फिर स्पेस नहीं मिलेगी फूलने के लिए। ये हमारी सारी फूल गई हैं। आप इसकी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हो, आप 100 ग्राम भी ले सकते हो। तो अब हम बाकी घी भी इसमें कढ़ाई में डाल देंगे। घी भी आप अगर कम खाना पसंद करते हो तो थोड़ा इसमें से कम डाल सकते हैं। 1 किलो में से थोड़ा आप 50 ग्राम कम कर सकते हो, 100 ग्राम 50 ग्राम कम भी डाल सकते हो। वैसे घी जितना अच्छा है, इसी बहाने बच्चे खाएंगे, तो 1 किलो बेसन में 1 किलो घी लग जाएगा। अगर तो आपको ड्राई फ्रूट काट करके पिन्नी में डालना है तो आप इन सबको ब्रीक भी अपने हिसाब से आप क्वांटिटी ले सकते हो, कम ज़्यादा। ब्रीक भी काट करके घी में तल के निकाल लें। मैं इसको पाउडर फॉर्म में डालूंगी, मिक्सी में पीस करके, तो उसको मैं बाद में ऐड करूँगी। अगर आपको इसको तल के डालना है काट के, तो अभी आप थोड़े घी में, जैसे गोंद तली थी वैसे थोड़े घी में से तल के निकाल सकते हो काट करके।
हमने इसको तलना नहीं है, मैंने इसको ऐसे ही मिक्सी में पाउडर बनाना। बेसन डाल देंगे, हमने 1 किलो घी के अंदर 1 किलो बेसन डाल दी। अब हम इसको पूरे घी को, बेसन को बीच में मिक्स कर देंगे। घी आप 50-100 ग्राम कम भी कर सकते हैं इसमें। अगर आपको बाद में लगे कि कम लग रहा है आपको, तो आप फिर बीच में डाल सकते हैं। अच्छे से, कोई भी गांठ नहीं रहनी चाहिए। बेसन को हमने अच्छे से इसको घी के अंदर कर लेना है और इसको कम से कम 1 घंटा लग जाएगा भूनने के लिए। बेसन आपने सीम आंच पे ही भूनना है। इसको आपने तेज आंच पे नहीं भूनना, उसमें क्या होता है जल्दी जल्दी ऊपर से तो ये जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा, तो लड्डू में टेस्ट नहीं आएगा। इसलिए आपको पेशेंस रखने पड़ेंगे और इसको सिम आंच पर ही बेसन को भूनना है। अभी आपको लगेगा कि घी बिल्कुल खत्म है इसमें, ऐसा नहीं है। जैसे जैसे बेसन भूनता जाएगा और ये लास्ट में घी छोड़ देगा। अभी हमने इसको कंटिन्यूसली हिलाते जाना है। अगर छोड़ देंगे तो बेसन नीचे चिपक जाएगा, जल जाएगा। तो हमने इसको ऐसे ही सीम आंच पे ही पूरा 1 घंटे के लिए हमने इसको ऐसे ही भूनना है। बेसन भूनने के बाद अच्छी खुशबू देने लग जाएगा और घी छोड़ देगा। मिक्सी में हमने ऐसे दरदरा पाउडर कर लिया, इसको गिरियों को, बादाम को ऐसे कर लिया। ऐसे ही हम काजू और अखरोट को भी कर लेंगे। ऐसे ही हमने मगज, जो मेलन सीड्स और गोंद को भी ऐसे दरदरा पाउडर बना लिया है। अखरोट और काजू का भी हमने ऐसे ही क्रश कर लिया। यानी आपने ज़्यादा पाउडर नहीं बनाना, मिक्सी में डाल के हल्का सा 1 बार 2 बार उसको चलाना है। तो ये सारी चीज़ों को हम ऐसे ही मिक्स करके रख लेंगे। इसको हम बाद में इसमें डाल लेंगे। अभी हमें भूनते हुए बेसन को, हमें 15 मिनट हो गए इसको भूनते हुए। तो अभी हमें कम से कम 45 मिनट इसको भूनने में और लगेंगे, तभी ये बेसन जो है अच्छे से भून जाएगा और ये अपनी अच्छी सी खुशबू छोड़ने लग जाएगा और घी पूरा अलग छोड़ देगा। अभी हमें भूनते हुए आधा घंटा हो गया। तो अभी देखिए आप, ये थोड़ा लिक्विड फॉर्म में आता जा रहा है। तो जैसे जैसे ये भुन जाएगा वैसे वैसे ये घी छोड़ता जाएगा। अभी भी हमें इसको आधा घंटा और ऐसे ही सिम आंच पे भूनना है। अभी हमें बेसन को भूनते हुए 1 घंटा हो गया, हमने सिम आंच पे ही भुना। अब हम इसमें कमरकस, जो हमने सिर्फ ड्राई पाउडर बना के रखा है, इसको हम इसमें मिक्स कर देंगे। इससे थोड़ा कालापन तो आएगा, लेकिन ये बहुत फायदेमंद होती है। ये भुन जाएगी, इसलिए हमने इसको इस स्टेज पे डाल दिया। पाउडर फॉर्म में इसलिए करा है कि ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी और ये भुन जाएगी। ऐसे तलते हैं तो बाद में ये पीसने में जो हमने ड्राई फ्रूट दरदरा करा था मिक्सी में, वो इसमें डाल देंगे, क्योंकि इसको भी थोड़ा घी में क्रंच आ जाएगा। हमने इसको बिल्कुल पाउडर फॉर्म में नहीं करा, हल्का दरदरा करा है, क्योंकि इसमें बीच में गिरियां भी है और थोड़ा क्रश हो गया ये हर बाइट में आप में गिरी मुंह में आएगी तो इसका टेस्ट और अच्छा होगा। हमने गोंद
क्रश करी है मिक्सी में। आप चाहो तो हाथ से भी क्रश कर सकते हैं, लेकिन मिक्सी में हमने एक बार चला दी है। जो हमने तली थी गोंद, वो भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। आपने इसको कंटिन्यूसली ही हिलाना है कि बेसन अब नीचे ना लगे। तो हम सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। अभी हमने चीनी नहीं डालनी, अभी हम इसको गोंद भी हमने अच्छे से मिक्स कर दी है। अब हम इसके अंदर एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर भी मिक्स कर देंगे, इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी। सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर देना है। अब आप गैस बंद कर दीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म है, नीचे लगने का डर है, इसलिए हमने गैस को बंद कर दिया है। अब हमने इसको ऐसे ही ठंडा करना है। कम से कम आप 7-8 घंटे मान के इसको ठंडा करने के लिए छोड़ें, ताकि जो इसका घी है वो बिल्कुल जम जाए। पहले हमने इसको घी को अच्छे से जमा देना है, बिल्कुल बेसन ठंडा होना चाहिए। उस टाइम हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। उससे क्या होता है, अगर हम इसमें गरम गरम में चीनी ऐड करके इसके लड्डू बांध देंगे तो ये ठंडे होने के बाद पत्थर जैसे टाइट हो जाते हैं, दांत से भी टूटते नहीं है और हाथ से भी टूटते नहीं है। तो हमने इनको एक रुई के जैसी लड्डू बनाने हैं, इसलिए हम इसको पहले जमा देंगे और इसके बाद इसको सॉफ्ट करेंगे हाथ से। फिर हम इसके अंदर चीनी मिक्स करेंगे। तो अगर आप सुबह बेसन भूनते हो तो आपको शाम तक इसको ठंडा होने के लिए रख देना है, और अगर आप रात को बेसन भूनते हो तो आपको अर्ली मॉर्निंग सुबह तक ये ठंडा हो जाएगा। उसके बाद ही आप इसमें चीनी ऐड करके लड्डू बांधेंगे। तो अभी मैं इसको ऐसे ही ठंडा करेंगे, लेकिन आपको बीच बीच में, अभी भी कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसको हिलाते रहना, कहीं एक ही पोजीशन में पड़े पड़े नीचे से तले में बेसन जल ना जाए। गाइस, ये हमने देखो कितना हार्ड हो गया, घी जम गया अच्छी तरह। इसको मैंने भून के 6-7 घंटे हो गए हैं, तो ये ठंड से अभी घी इसका जम गया है। तो अब हम इसको ऐसे खुरच के इसको सॉफ्ट करेंगे। तो आप रात को बना के छोड़ दो, सुबह भी आप बना सकते हो, इससे आपको बाजू को भी रेस्ट मिल जाएगा। और सुबह बुना के रखे तो 6-7 घंटे आप इसको ठंडा होने के लिए रख दो कि ये अच्छे से जम जाए। तो अब हमने इसको बिल्कुल सॉफ्ट कर लेना है। उसके बाद हम इसमें हाथों से मिलाएंगे चीनी। हमने ये 2 बर्तनों में कर लिया है, इसको सॉफ्ट कर लिया एकदम। अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। चीनी हमने हाथों से मिलानी है इसमें, मसल के। बाद में हम एक ही बर्तन में कर देंगे सारे को, कि सारे मीठा एक जैसा हो जाए। मैंने 900 ग्राम चीनी ली है, आप कम ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हो। पहले तो हम इसको ऐसे ही मिलाएंगे। बाद में हम हाथों से इसको मिक्स करेंगे। अब हमने कड़छी से तो इसमें मिक्स कर दिया, लेकिन ये अभी अच्छे से मिक्स नहीं हुई, तो हमने इसको ऐसे सारे को अच्छे से मिक्स करना कि चीनी हमारी जो है बिल्कुल ऐसे एक सार हो जाए। बेसन और चीनी वाइट नज़र नहीं आना चाहिए। ऐसे ही हमने अच्छी तरह इसको मिक्स करना है। तो ये हमारा येलो ही दिखना चाहिए, वाइट नहीं दिखना चाहिए। दोनों को अच्छे से मिक्स करके फिर हम वापस एक में ही करके अच्छे से फिर दोबारा से मिलाएंगे। ये देखो, हमने चीनी को और बेसन को पूरा एक साथ कर लिया है। ऐसे बिल्कुल दोनों बर्तनों में हमने ऐसे ही कर लिया है। अब हम इसको
एक में करके फिर एक बार मिक्स कर लेंगे कि चीनी पूरे बेसन में एक जैसी हो जाए, कहीं कम ज़्यादा ना रहे लड्डुओं में। तो अब हम सारे बेसन को फिर एक बर्तन में करके एक बार फिर मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसके लड्डू बांधेंगे। मटेरियल को एक ही जगह कर दिया है, तो अच्छे से सारे को मिक्स कर लिया है कि जो शुगर है वो इक्वली हो जाए सारे बेसन में। तो ये ऐसा दिखेगा, येलो ही दिखना चाहिए। वाइट वाइट अगर दिख रहा है इसका मतलब आपकी चीनी अच्छे से मिक्स नहीं हुई। तो इसमें घी भी हो गया, अब चीनी भी। अब हमने इसको गर्म नहीं करना, हमने ऐसे ही इसके लड्डू बांधने। आप अपनी मर्जी से किसी भी साइज़ के बड़े छोटे लड्डू बनाएं, लेकिन इवनली बनाएं, एक जैसे बनाएं, फिर ही अच्छे लगते हैं। तो ऐसे आप लड्डू बनाएं। ऐसे ही हमने, क्योंकि घी है इसमें इसलिए ये अच्छे से बन जाएंगे। और ये ऐसे ही सॉफ्ट रहेंगे क्योंकि हमने घी को पहले जमा के सॉफ्ट कर लिया है। तो इसलिए ये अब नहीं जमेगा, घी जितना जमना था वो जम चुका है। अब हमने इसको सॉफ्ट कर लिया है, तो ये अब ऐसे ही रहेंगे। तो हमने ऐसे ही सारे को वापस हिलाते हिलाते आपस में इसको दोबारा, तो हमने ऐसे ही सारे लड्डू बांध लेने हैं। हमारे जो लड्डू बन के तैयार हो गए हैं, ये बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं, हार्ड नहीं होंगे, क्योंकि हमने पहले घी को अच्छे से जमा लिया था और फिर उसको सॉफ्ट करके ठंडे में ही हमने चीनी मिक्स करी है और फिर इसको ठंडे को ही लड्डुओं में बांध दिया। तो अब ये देखिए कितने सॉफ्ट लड्डू बन के तैयार हो गए। ये ऐसे ही रहेंगे। तो आप बनाइए, खाइए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।